हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फूड एंड फिटनेस। मैं हूं किरण। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बार बार छींक आने के बारे में। क्या आपको बार बार छींक आती है तो इन बातों का ध्यान रखिए। इससे पहले इम्पोर्टेंट बात, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, लगातार छींकें, नाक से पानी आना, आँख व नाक में खुजली रहना एलर्जी के लक्षण हैं। इनके बने रहने पर सूंघने की क्षमता में कमी, कान संबंधी रोग, अस्थमा आदि समस्याएं हो सकती हैं। इनसे निजात पाने के लिए अपनी दिनचर्या में कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कोई भी दवा या सर्जरी एलर्जी का स्थायी हल नहीं है। दवाएं उसे नियंत्रित कर सकती हैं, लेकिन एलर्जी को जड़ से दूर नहीं किया जा सकता। ऐसे में निम्न सावधानियां मददगार हो सकती हैं। नंबर 1, धूल व धुएं से बचिए। झाड़ू आदि की धूल उड़ते समय मुंह व नाक को कपड़े से ढककर रखिए। नंबर 2, घर के पर्दे, बेडशीट, कालीन को हमेशा साफ रखिए। धूल जमने से बचाने के लिए इन पर प्लास्टिक कवर भी लगाया जा सकता है। नंबर 3, झाड़ू से सूखी सफाई करने की बजाय गीले कपड़े से साफ कीजिए। वैक्यूम क्लीनर का प्रयोग भी कर सकते हैं। नंबर 4, घर की दीवारों पर फंगस ना जमने दें। फंगस होने पर ब्लीच से साफ कीजिए। नंबर 5, फर व बाल वाले जानवरों से दूर रहिए। सॉफ्ट टॉय से भी बचना चाहिए। नंबर 6, तेज गंध वाले परफ्यूम, इत्र, अगरबत्ती के धुएं आदि से दूर रहना बेहतर होगा। नंबर 7, धूम्रपान ना करें और ना ही ऐसे लोगों के आसपास रहें जो धूम्रपान कर रहे हों। नंबर 8, कार या गाड़ी में जहां तक संभव हो खिड़की के शीशे चढ़ाकर रखिए। जरूरत के अनुसार एसी का यूज कर सकते हैं। नंबर 9, घर में कॉकरोच व चूहों के प्रवेश पर नियंत्रण रखें। नंबर 10, घर में अनुपयोगी पुराने फर्नीचर, गद्दे, पुरानी फाइलें, किताबें, जूते चप्पलों को इकट्ठा ना होने दें। नंबर 11, एलर्जी के लक्षणों की अनदेखी ना करें। एंटी एलर्जिक दवाएं या स्प्रे से इसे नियंत्रित कीजिए। फ्रेंड्स, अगर आप इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपको बार बार छींक आने की समस्या से राहत मिल सकती है। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरी और भी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो के बारे में आपको अपडेट मिले। ईट हेल्दी, स्टे फिट, लिव हैप्पीली। बाय बाय।